इलाहाबाद स्टेनो जूनियर असिस्टेंट की स्किल टेस्ट की डेट आप सभी की आ चुकी है। स्किल और टाइपिंग की आपकी 25 मार्च से 2 अप्रैल के बीच में इलाहाबाद हाईकोर्ट जूनियर असिस्टेंट और स्टेनो के आपके स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट आप सभी के कंडक्ट हो गए। जितने भी स्टूडेंट्स जो आपके स्टेनो के स्किल टेस्ट और जूनियर असिस्टेंट में आप सभी के टाइपिंग में पास हुए हैं, सभी स्टूडेंट्स आप अच्छे से प्रिपरेशन कर दो, क्योंकि डेट जो है वो आपकी इन्होंने बहुत एकदम से दे दिया है, ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिला हुआ है। तो सभी स्टूडेंट जितने भी हैं अभी से ही, क्योंकि अभी आपके एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे, उसके बाद से आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करने की कोशिश करो। जितने भी स्टूडेंट जो जूनियर असिस्टेंट वाले हैं, टाइपिंग आप डेली कम से कम आप दिन में 5 से 6 घंटा टाइपिंग करो, और अभी लग के पूरा बिल्कुल लग जाओ। स्टेनो में अगर आप हो तो कम से कम 4 से 5 डिक्टेशन लो, उसको टाइप करो, क्योंकि यहाँ पर जो आपकी डिक्टेशन है, ठीक है, अभी तक अगर हम बात करें तो आपकी नॉर्मल ही आती थी, ठीक है, लेकिन हो सकता है इस बार कॉल लीगल आए, ठीक है। तो बाकी सभी जो भी चीज़ें रहेंगी, इंस्ट्रक्शंस वगैरह, क्या क्या एग्जाम सेटअप चीज़ें रहेंगी, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिए।